बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी पश्चिम झड़ प्रभाव आसंता 24 घंटा भितर उपकूल ओडिशा रे वज्रपात सह प्रबल वर्षार सतर्क चेतावनी पुणी आज पश्चिम झड़ प्रभाव राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना आसंता 5 दिन सावधान आउसपटे वर्षा पर पुणी बढ़ ताती हिट वेव संभावना जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगो साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तबे आसंता 24 घंटा रे उपकूल ओडिसा रे बिजली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा पर संभावना सूचना देला पानीपाग विभाग तबे राज्यर किछि स्थान रे पश्चिम झड़ प्रभाव वर्षा होता बेले आसंता 24 घंटा मध्य पुणी पूर्व ओडिशा रे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार संभावना एने आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना दी जाइछे सेपटे अन्य सब जिला गुड़िक पाग सुखला रहिबो एवं मेघ रहिबो तेबे आसंता 2 रु 4 दिन भितर राज्य में तापमात्रा 2 रु 4 डिग्री पर्यंत बढ़ियो बोली सूचना दैछंती आंचलिक पानीपाग केन्द्र निर्देशक एचआर विश्वास तेबे ओडिशा उपकूल ओडिशा रे गोटे किंवा 2टी स्थान रे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा पाग थिबा बेले सतर्क सूचना जारी कर जाइछे तेबे कालबैशाखी जनित वर्षा जनित वर्षार संभावना को नहीं मयूरभंज ढेंकानाल मालकानगिरी केन्दुझर कोरापुट मालकानगिरी नुआपड़ा कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर और रायगड़ा जिले में बिजुली घड़घड़ी वर्षा होगा थिबा बेले अन्य सब जिले में पाग मुख्यतः मेघ रहिबो सेहिपरि आसंता काली आ परदिन ओडिशार मयूरभंज नवरंगपुर मालकानगिरी कलाहांडी रायगड़ा कंधमाल कोरापुट आदि जिले में वर्षा होगा थिबा बेले सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग तबे ए सब जिला को छाड़ीदेले बाकी जिले में पाग मुख्यतः सुखिला और मेघ रहिबो आ एपटे गत 24 घंटे रे उपकूल ओडिशार रायगड़ा नवरंगपुर मयूरभंज आदि जिले में प्रबल वर्षा होइछे ए सब जिला को छाड़ीदेले अन्य जिला गुड़िक पाग मुख्यतः सुखिला रहिछे तबे राज्य में कालबैशाखी जनित वर्षा होउथबा बेले सर्वाधिक वर्षा 18.0 मिलीमीटर बालेश्वर में रेकर्ड कर जाइछे तबे भुवनेश्वर में 8.7 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर जाइछे सेहिपरि राज्य में पाग सुखिला अधिकांश जिले रहिथबा बेले टिटलागढ़ और मालकानगिरी में 36.5 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर जाइछे बर्तमान राज्य में स्वाभाविक 3 रु 4 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर आंचलिक पानीपाग केन्द्र निर्देशक एचआर विश्वास सूचना दैछन्ते।